वेंटिलेटर इस तरह का एक डिवाइस या फिर मशीन होती है जो कि खासकर आईसीयू, इंटेंसिव या फिर इमरजेंसी कंडीशन, इसके साथ ही ड्यूरिंग जनरल एनास्थेसिया इसका इस्तेमाल किया जाता है। वेंटिलेटर मशीन जो पेशेंट फिजिकली सांस लेने में अनेबल होते हैं उन पेशेंट को मैकेनिकल वेंटिलेशन प्रोवाइड करती है, जो ब्रीथेबल एयर पेशेंट के फेफड़ों तक पहुंचाना और फेफड़ों से यानी कि लंग से एयर एक्सेल करने में असिस्ट करता है। वेंटिलेटर को इलेक्ट्रिकल सप्लाई, इसके साथ ही O2 और एयर सप्लाई की ज़रूरत होती है। इमरजेंसी कंडीशन में पेशेंट के कंडीशन के हिसाब से पेशेंट को एंडोट्रेकियल ट्यूब यानी कि इंट्यूबेट किया जाता है और एंडोट्रेकियल ट्यूब जो है वेंटी को यानी कि वेंटिलेटर को कनेक्ट की जाती है। वेंटिलेटर सेटिंग्स, कंट्रोल्स, वॉल्यूम, प्रेशर, ये सब इंटेंसिविस्ट या फिर डॉक्टर पेशेंट के कंडीशन के हिसाब से सेट करते हैं और वाइटल साइंस पे भी ध्यान देते हैं। वेंटिलेटर में हम पेशेंट को कितना ऑक्सीजन दे सकते हैं, कितना ऑक्सीजन दे रहे हैं, कितना पेशेंट जो है एयर ऑक्सीजन रिसीव कर रहा है, इसके साथ ही ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेशन, प्रेशर इन द पेशेंट्स लंग्स, मेंटेनिंग डिजायर्ड टाइटर वॉल्यूम, ये सब मॉनिटर किया जाता है।